आज हम टेस्टिंग कर रहे हैं 6 बटालियन द राजपूत रेजिमेंट में बीम सेंसर्स का। ये हमारा बीम सेंसर्स लगा हुआ है 100 मीटर का। ये हमारा रिसीवर पार्ट है एज इट इज़ सेम हमारा ट्रांसमीटर पार्ट। ये हमारा ट्रांसमीटर पार्ट है। ये बीम इंफ्रारेडली डुअल सामने सामने काम करते हैं। जब भी कोई इसमें से पर्सन क्रॉस करता है तो लोकेशन पे हूटर प्लस आपका इंडिकेशन लाइट जल जाती है। अब जैसे ये पर्सन क्रॉस करने वाले हैं, इसको इंडिकेशन अलर्ट आ गया, रुक गया। एक और पर्सन क्रॉस किया, इंडिकेशन अलर्ट आ गया।